Hi everybody, welcome to Britonic and this is Amritansh. So now you're done with the GS papers, I will now talk to you about how to utilize these coming 5 days to ensure you get maximum possible marks in your optional political science. Okay? So one by one we'll see these important steps. And before I start, I know that there have been some doubts which have been addressed to me. So when you watch this small session, you will get to know, for example, what is to be done because of there's a huge scholar problem. Okay? आपने टेस्ट नहीं लिखे अभी तक, वॉट शुड यू डू, एंड इवन इफ यू लेट्स से रिटन टेस्ट्स, वॉट शुड बी द वे फॉरवर्ड. देर मस्ट बी सम टॉपिक्स विच यू डू नॉट अंडरस्टैंड. ओके, मे बी यू आर सफरिंग विद वेस्टेज ऑफ टाइम, देर इज गिल्ट, देर इज एन अंडर कॉन्फिडेंस, देर आर लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स विच लेट्स से द एस्पिरेंट फेसेस. ओके, यू माइट हैव हैड लेसर मार्क्स इन योर प्रीवियस अटेम्प्ट्स विद पॉलिटिकल साइंस, और परहैप्स दिस इज योर फर्स्ट अटेम्प्ट. आई हैव सम टिप्स एंड ट्रिक्स फॉर ऑल ऑफ यू, राइट? एंड मेनी ऑफ यू हैव कमेंटेड, लेट्स से दैट you have written tests but you are not able to analyze the feedback, so what should be done? Okay, now before I tell you what should be done, I'll just tell you, dekho aapke paas basically you have 5 days, fine? Now the number one tip will be, the moment let's say it's around 6 whenever you watch this video on Sunday, theek hai, to uske baad try to have a good night of sleep so that you are recharged for the next 5 days, kyunki you have to cover the entire breadth of this optional. Okay, which means you are targeting 500 marks. And if things go well for you, you can get around 300 or even 310, depending on how good or bad the scoring of the paper is that year. Fine. So, isiliye ab sab kuch bhul jao, kiska kaisa GS gaya. I also remember my instances wherein I used to, let's say, discuss on Sunday, thinking ki theek hai, thoda sa doston se baat kar lete hain. Let's see how was the paper, kaisa tha, maine kaisa perform kiya. But I'm telling you, that is not at all a fruitful exercise. जितनी भी एनालिसिस करनी है, सब कुछ करनी है, संडे के बाद करिएगा, दैट इज आफ्टर योर पेपर टू ऑफ ऑप्शनल, फाइन? सो विद दैट आई विल टॉक टू यू अबाउट दिस वन कॉन्सेप्ट इन माइंड, बिगिन विद द एंड इन माइंड. आज संडे है, आज आपको थोड़ा सा लग रहा है कि अरे यार मेरे पास आई हैव 5 days टू रिवाइज, बट आई टेल यू माई एक्सपीरियंसिस ऑफ मल्टीपल मेन्स. मंडे, संडे एंड इवन ट्यूजडे तक ठीक लगता है, ठीक है, दो ऑप्शनल है, आई हैव 4 sections टू पेपर है, आई कैन मैनेज दैट. बट द मोमेंट you go to Wednesday and then Thursday, and of course फिर आपको language papers भी देखने पड़ेंगे, right? तो then it seems daunting, फिर लगता है अरे I wasted so much of time in only one section that let's say nothing is there. So here I will tell you, imagine करो you are on a Saturday and you have written your language papers. Now you are only left with the evening time, ठीक है? Let's say the paper ends of language at 6 PM or around 5 PM, you reach around 6 PM. From there to the next day, you have to write optional paper 1 and optional paper 2. ठीक है? इसलिए ये ध्यान में रखते हुए, we will utilize and plan our 5 days. Fine. Which basically means that I want you to have a lot of A4 sheets handy. If you have A3 sheets, बड़े registers हैं, even better. But still ये रखो. अब मैं बताऊंगा क्या करना है. देखो, हम जब Saturday को paper देके आएंगे, after that I want you to revise your entire paper 1. I'm saying entire paper 1 in 3 or 4 hours. How can you do that? With these blank sheets. Aur ab hum dekhenge bahut smart tarah se hum kaise in sheets ko use karne wale hain. Theek hai? So one by one I'll tell you, and please keep this in mind ki hame limited time mein you have to get the maximum benefits, right? So what are my essential tips for you? If you have 5 days, you have to plan for 4 days because one day always has to be in reserve. So that basically means 4 sections, paper 1 section A, paper 1 section B, paper 2 section A, paper 2 section B, सबको एक ही दिन देना है. And whatever is the spillover is to be done on Friday, that is your reserve day, right? Now there will be some of you who are very confident in your, let's say, language papers. उनके पास थोड़ा सा time extra भी है, okay? You have some extra time in which you can at least, let's say, go for other topics as well, right? तो आप उस दिन को भी थोड़ा सैटरडे को यूज कर सकते हैं, बट आई एम नॉट काउंटिंग इट फॉर द सेक ऑफ इजी लेट्स से एनालिसिस. 4 sections, 4 days, हर दिन टाइम ट्रैक करो और कोशिश करो पूरी शिद्दत से जितना भी रिवाइज कर सकते हो रिवाइज करो. आई हैव ऑल्सो सीन इन माई केस एज वेल, इनिशियली व्हेन आई वॉज प्रिपेयरिंग, तो पेपर 1 section A में थिंकर्स करते करते ही एक दिन चला जाता था, बिकॉज द नोट्स फॉर थिंकर्स आर वेरी एक्सटेंसिव, राइट? एंड इफ यू हैव डोंट हैव शॉर्ट नोट्स या सिर्फ लाइन बाय लाइन पढ़ रहे हो, बहुत ज्यादा टाइम लग जाएगा. अगर 2 दिन पेपर 1 section A में लग गए, है ना, देन योर कॉन्फिडेंस गोज डाउन, क्योंकि सेक्शन बी करते करते तब तो आपको लगेगा 3 or 3.5 दिन चले गए पेपर 1 में, अब व्हाट अबाउट पेपर 2, एंड देन यू स्टार्ट टू पैनिक. तो इसीलिए पहले से ही वी आर सेटिंग द टोन दैट वी विल रिवाइज इन 1 डे. हाउ टू डू दैट, जस्ट वेट फॉर फ्यू सेकंड्स, आई टेल दैट टू यू.
कीप योर A4 शीट्स एंड रिविजन शीट्स हैंडी, क्योंकि हम अपने माइंड को अब ट्रिक करेंगे, वी विल बी ट्रिकिंग आर माइंड. ओके, आई ऑल्सो वॉन्ट यू टू राइट आंसर्स. ओके, वाई डू आई वॉन्ट टू राइट, वाई डू आई वॉन्ट यू टू राइट. देखो, हो सकता है आपने लास्ट मॉक टेस्ट पॉल साइंस का 1 week back, 2 week back जब भी लिखा है, इट हैज़ बीन सम टाइम, यू रोट एस ए, नाउ यू रोट जी एस, सो स्लाइटली यू आर नॉट इंटायरली इन ट्यून विद योर ऑप्शनल डिमांड्स. नाउ आई एम नॉट सेइंग यू शुड राइट एवरी डे, बट आई वॉन्ट लेट्स से कि 5 questions रोज लिखो, ठीक है, नॉट द एंटायर पेपर, बट स्टार्ट टू हैव अ हैबिट टू राइट. अदरवाइज इफ यू ओनली रीड फॉर दीज 5-6 days एंड जस्ट गो इन टू द पेपर, यू विल बी शॉर्ट ऑन आंसर राइटिंग प्रैक्टिस. और आंसर राइटिंग इज अ बिग पोर्शन ऑफ हाउ यू कंसॉलिडेट, राइट? एंड बिकॉज यू हैव 5 days, पूरी दुनिया तो नहीं पढ़ सकते, सो यू हैव टू बी सिलेक्टिव एंड यू हैव टू नो योर स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेसेस. सो माय 1 tip फॉर यू, आज संडे को अपने स्ट्रेंथ्स और वीकनेस एक A4 शीट में लिख लो. एक A4 शीट निकालो, पेपर वन सेक्शन है, लिखो स्ट्रेंथ्स क्या है, वीकनेसेस क्या है. मे बी योर वीकनेस इज कार्ल मार्क्स, मे बी योर वीकनेस इज ग्राम्स्की, योर वीकनेस इज जस्टिस, पॉलिटिकल थ्योरीज. तो वीकनेसेस जब पहले पता होंगी तो हम स्ट्रेंथ्स पे थोड़ा सा कम टाइम देंगे स्टार्टिंग में, राइट? एंड देन व्हाट इज बर्स्ट क्रैम, वो भी मैं आपको बताऊंगा, जस्ट गिव मी फ्यू सेकंड्स, राइट? ओके, नाउ दिस इज समथिंग विच हैज टू बी डन. सो 4 days, 4 sections, A4 एंड रिविजन शीट्स, यू हैव टू राइट आंसर्स, यू हैव टू बी सेलेक्टिव बेस्ड ऑन स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेसेस, एंड वी विल बर्स्ट क्रैम. अब देखते हैं कैसे करने वाले हैं, ठीक है? नाउ आई एम सेइंग रिविजन शीट्स होनी चाहिए. आई विल ऑल्सो शेयर माई फ्रेमवर्क विद यू. You also have to see previous questions and you have to try to recall things, okay? And scholars quotes या कुछ impactful lines बनानी है. अब देखो, for example and for instance, okay? This is your sheet. अब paper one section में let's say there's a topic called justice. इस पे heading लिखो justice. अब ये फिर से बनाओ. This will be very helpful, okay? You've written justice here. Justice को पूरे बस एक पेज में जो भी काम का है सिर्फ ये लिखना है, which means what you already know, don't write it, ठीक है? Let's say if there is a keywords related to Rawls, let's say original position, veil of ignorance, जो जो चीजें लिखना चाहते हो वो लिख लो यहाँ पे. Then let's say there are communitarian thinkers, उनके नाम या उनकी book, all these things एक पेज पे लिखो, ठीक? Then let's say very recently they asked you the entitlement theory, तो Michael Sandel या Walzer या let's say Hayek, Nozick, इनके भी कुछ कुछ चीजें लिख लो. At the end you will just have one sheet with you, fine? अब इसका फायदा क्या होगा, एवरी डे बिफोर स्लीपिंग गो थ्रू दीज शीट्स. तो एक जस्टिस की बन गई, एक राइट्स की बन गई, डेमोक्रेसी की बन गई, पावर की बन गई, है ना? तो उससे क्या होगा, और यू वुड हैव सीन दीज शीट्स एटलीस्ट 3-4 times देख लोगे एग्जाम से पहले. अदरवाइज अगर आप पढ़ोगे एंड इफ यू डोंट मेक दिस वन शीट, इट विल बिकम डॉन्टिंग टू रिवाइज एट द एंड, क्योंकि लास्ट मोमेंट में एवरीबडी गेट्स पैनिक्ड, ओके? एंड इट हैपेंस विद एवरीबडी. सो दैट इज व्हाट आई वांट यू टू फोकस ऑन, है ना? तो और ये सबके लिए करो. फॉर एग्जाम्पल पेपर वन सेक्शन बी में, फॉर एग्जाम्पल कास्ट, रिलीजन, एथनिसिटी, एक एक पेज बनाओ, ठीक है? मारिन वीनर की डेफिनेशन लिख दी, व्हाट डिड रजनी कोठारी से. अब जब आप बोलोगे, लिखोगे, तो वो जो चीज लास्ट में आएगी, दिस इज व्हाट विल गो विद यू इन द एग्जाम. अदर देन दैट यू वुड हैव रेड अ लॉट, उसको ट्रस्ट करो. पर ये रिविजन शीट हमें लास्ट मोमेंट पे, तो मान लो लेट्स से यू स्टडीइंग 2-3 hours पढ़ लिए, ठीक है, लेट्स से ट्यूसडे को, वेडनेसडे को, अब पिछले दिन की जो शीट्स बनी है वो कर लो. आपको लगेगा कि सर व्हाट यू आर टेलिंग मी माइट टेक मी लेट्स से 30 minutes और 1 hour एक्स्ट्रा, बट आई विल टेल यू दिस विल गिव यू सेव योर टाइम इन द फ्यूचर एंड इट विल गिव यू मोर मार्क्स. दिस इज अ टाइम एंड टेस्टेड स्ट्रैटेजी, ओके? सो प्लीज डू दिस. नाउ व्हाट इज माई फ्रेमवर्क? सो लेट्स से यू रीड एनीथिंग, जस्टिस से कुछ भी है, तो जो भी स्कॉलर उसकी बुक का नाम लिख लो वहां पे, ओके? अगर याद है तो ठीक है, जो याद है वो जरूरी नहीं इसमें लिखो, बट इफ देयर इज समथिंग स्पेसिफिक व्हिच यू वांट टू राइट डाउन, और यू वांट टू आपको एग्जाम में लेट्स से यू हैव टू राइट दैट डाउन इन द एग्जाम, वो यहां लिख लो, ठीक है? बुक हो गई. वेरी स्पेसिफिक फॉर पॉलिटिकल साइंस क्रिटिसिजम्स जरूर लिखो. सो लेट्स से व्हेन आई एम टॉकिंग ऑफ कार्ल पॉपर रिलेटेड टू लेट्स से आइदर द थ्योरी ऑफ प्लेटो और एनीबडी एल्स, लेट्स से कार्ल मार्क्स इवन, तो पॉपर उसकी बुक का नाम लेट्स से एनिमीज ऑफ ओपन सोसाइटी और एक कीवर्ड गिल्ट ऑफ हिस्टोरिसिज्म, सो ऑन एंड सो फोर्थ, राइट? फैक्ट या लेट्स से नॉट फैक्ट लेडन बट वैल्यू लेडन. सिमिलरली मैक्स वेबर ने क्या बोला, इकोनॉमिक डिटर्मिनिज्म लेट्स से अगेंस्ट कार्ल मार्क्स, ठीक है? तो व्हाट आई एम सेइंग, कोई भी टॉपिक, टेक वन टॉपिक एट अ टाइम इन द फ्रेमवर्क व्हाट यू शुड राइट, हु इज द प्रोपोनेंट, किसने थ्योरी दी है, सेकेंड is there any book associated with it, what are the keywords, what is the criticism and what is the conclusion.
ये अगर छोटे से चीजों को कंसोलिडेट करने लग जाओगे, ट्रस्ट मी आफ्टर दीज 5 days यू विल बी थैंकिंग मी एट द एंड ऑफ इट एंड राइट. सो दिस इज हाउ वी कैन क्रिएट द मैक्सिमम इंपैक्ट इन द 5 days. पहली बात तो सो आई होप A4 शीट्स एंड रिविजन शीट्स में यू आर फाइन विद इट. इफ यू स्टिल वॉन्ट एनी एडिशनल हेल्प प्लीज रीच आउट टू मी. सारे के सारे पांचों दिन एंड इवन बिफोर द एग्जाम इफ यू हैव एनी डाउट इफ यू वॉन्ट टू स्पीक ऑन कॉल एज वेल और टेक्स्ट और ऑडियो नोट एक्सेट्रा कुछ भी डायरेक्टली पुट अ मैसेज टू मी ऑन टेलीग्राम. यू ऑलरेडी हैव ऑल माई आईडीज आर शेयर ऑन माई टेलीग्राम चैनल प्लेटॉनिक, देख सकते हो. ओके नाउ स्कॉलर्स कोट या इंपैक्टफुल लाइन्स हम रखने वाले हैं. दैट इज समथिंग आई वॉन्ट यू टू हैव. अब आते हैं एक एक करके. पेपर वन सेक्शन ए को एक दिन में कैसे कवर करें? ठीक है, आप कहोगे सर आपने बात तो बोल दी है. एक दिन में माई सजेशन विल बी थिंकर्स को थोड़ा सा बाद में करो. थिंकर्स यू रीड अबाउट इट सो मेनी टाइम्स. आई हैव पुट थिंकर्स पर हैप्स एट द लास्ट. मैं सबसे लास्ट में रखूंगा थिंकर्स को. ठीक है, स्टार्ट विद आइडियोलॉजीज बिकॉज वेन यू डू आइडियोलॉजीज लेट्स से लिबरलिज्म सोशलिज्म उसके साथ कुछ थिंकर्स भी तैयार हो जाते हैं. यू प्रिपेयर योर थिंकर्स अलॉन्ग साइड विद इट राइट. देन सपोज देर इज समथिंग लेट्स से रिलेटेड टू फैशिज्म अगेन यू रीड अबाउट अदर थिंकर्स. यू रीड अबाउट इंटेलेक्चुअल प्रिकर्सर्स. फेमिनिज्म वो भी तैयार हो रहा है, काफी चीजें तैयार हो रही हैं. देन गो विद पावर जस्टिस राइट्स डेमोक्रेसी. दीज आर स्मॉल टॉपिक्स. तो माइंड को ट्रिक क्या होगा कि अरे यार आई हैव डन सो मच पोर्शंस ऑफ पेपर वन सेक्शन इन जस्ट वन डे एंड दैट इज व्हाट आई वांट यू टू डू. फाइन, अब पावर अगर कर रहे हो तो द मोमेंट यू सी डिफरेंट थ्योरीज ऑफ पावर लेट्स से एलिटिस्ट थ्योरी ऑफ पावर सोशियोलॉजिकल एनालिसिस फूको की थ्योरी हो गई राइट और लेट्स से यू ऑल्सो डू हैना एरेंट यहां पे. तो नाउ व्हेन यू डू हैना एरेंट यहां पे यहीं पे रिवाइज कर लो बेनालिटी ऑफ ईविल. Her, let's say, works on totalitarianism, her criticisms, how was she a thinker of deliberative democracy, hai na? The comparisons, etc. So, usse hoga kya? Otherwise, I also know, ki jab, whenever I used to start to, let's say, revise, keeping in mind thinkers, bahut zara time lagta hai. Similarly, when you revise ideologies, jab socialism padho, then yahan pe Karl Marx ko khatam kar do. Okay? And after that, also quickly cover Gramsci as well. A Gramsci aapka fir se power, डोमिनेशन हेजिमनी इसमें से फिर से रिपीट हो जाएगा. ठीक है, देन व्हेन यू डू जस्टिस तो इससे करते हुए जस्टिस डेमोक्रेसी दीज आर वेरी मच ये हर साल सवाल आने हैं इन टॉपिक्स पे. ठीक है, सो डू दीज टॉपिक्स ऑल्सो सी योर प्रीवियस क्वेश्चंस. नाउ प्रीवियस क्वेश्चंस के साथ आई हैव टू व्यूज ऑन इट. वन, इट इज वेरी मच इंपॉर्टेंट फॉर पेपर वन सेक्शन एंड पेपर टू सेक्शन है जनरली द स्टैटिक कॉम्पोनेंट्स बट नाउ द स्टाइल ऑफ क्वेश्चनिंग इज ऑल्सो चेंजिंग. तो पूरी तरह से इस पर रिलाय नहीं करो, इसीलिए जो अपने बेसिक नोट्स हैं उसको भी पढ़ के जाओ, है ना. एंड सेकंड, इन पेपर वन सेक्शन बी एंड इन पेपर टू डायनेमिक एलिमेंट्स पक्का ही पक्का करने हैं आपको. ओके, सो दिस इज वन फॉर पेपर वन सेक्शन ए. सो योर टारगेट शुड बी टू डू एज मच एज पॉसिबल और जैसे ही डे वन खत्म हो डे टू में बिना सोचे पेपर वन सेक्शन बी स्टार्ट कर देना. जो टॉपिक छूट गए हैं पेपर वन सेक्शन ए के राइट देम डाउन सेपरेटली. ये हम रिजर्व डे में करने वाले हैं डे 5 में, अदरवाइज यू विल नॉट बी एबल टू पिकअप पेस. ठीक है, देन पेपर वन सेक्शन बी में वेरी मच इंपॉर्टेंट इज लेट्स से फेडरलिज्म. ओके, देन इसी के साथ ट्राई टू डू फिस्कल फेडरलिज्म हेयर इट्सेल्फ, अदर सेंटर स्टेट इशूज हेयर ऑल्सो यू कैन कवर. लेट्स से यू वॉन्ट टू कवर लेट्स से गवर्नर प्रेसिडेंट या जो भी रिसेंट केसेस हुए हैं वो सब यहीं पर कवर करो. वेरी मच इंपॉर्टेंट इज कास्ट रिलीजन एथनीसिटी एंड नॉट जस्ट दिस लेट्स से विमेन मूवमेंट्स एनवायरमेंटल मूवमेंट्स इन इंडिया. ठीक है, ये सारे यहाँ पे करो. पर्सपेक्टिव ऑफ इंडियन नेशनल मूवमेंट इज अ वेरी हाई यील्डिंग टॉपिक ऑफ पेपर वन सेक्शन बी, वो भी करो फटाक से साथ में. ठीक है, जो थिंकर्स हैं लेट्स से इंडियन वाले लेट्स से आई एम टॉकिंग ऑफ औरबिंदो घोष, ओके, डॉक्टर बी आर अम्बेडकर एक्सेट्रा, अगेन यू कैन रिकॉल दैट. अगर आप पहले भी करना चाहते हो कर लो, बट पेपर वन सेक्शन बी में भी कर लो. एंड अगेन आई एम टेलिंग यू दे कैन आस्क यू दीज ऑल्सो लेट्स से कॉन्स्टिट्यूशनल पोर्शन ऑफ लेट्स से डॉक्टर बी आर अम्बेडकर और गांधी जी कैन बी आस्ड इन पेपर वन सेक्शन ए बिकॉज वो थिंकर्स वहां पर भी हैं. फाइन, एंड वॉट एवर करंट अफेयर्स कंपाइलेशन और लेट्स से वॉट एवर करंट अपडेट्स यू हैव डन और वॉट एवर टेस्ट सीरीज यू हैव फॉलोड उसको भी रिवाइज कर लो इसके साथ फटाफट. ठीक है, कि हाँ ये सारे करंट अफेयर्स में मैंने इशूज पढ़े थे. जैसे फॉर एग्जाम्पल एथनीसिटी में दिस ईयर यू माइट बी आस्ड अ क्वेश्चन ऑन लेट्स से द नॉर्थ ईस्ट एज अ लेट्स से द डिमांड्स फॉर इट. सो एज हाउ इज दिट एन एथनिक एसर्शन. सिमिलरली द रीजनल पोलिटिकल पार्टीज रिलेटेड क्वेश्चन है ना. कुछ अच्छी केस स्टडीज देख लो राइट फ्रॉम आप टू लेट्स से द पोर्शंस इन तमिलनाडु एंड अदर एरियाज. हाउ इज द रीजनल पॉलिटिक्स इवॉल्विंग. देन इलेक्शन कमीशन पे हमेशा एक सवाल अच्छा सा आने वाला है. सो यू माइट ऑल्सो प्रिपेयर वन नेशन वन इलेक्शन इन स्लाइटली मोर डिटेल.
ठीक है, जो भी टॉपिक पढ़ो, और इन सब में अमाई सिंपल है भाई, A4 शीट्स बना लो, क्योंकि वेन यू गो टू द नेक्स्ट डे, अब वो नेक्स्ट डे में अगर थोड़ा सा बोर्ड हो, फ्रस्ट्रेटेड हो, वो पुरानी डे की शीट्स रिवाइज कर लो, तो दैट इज अ कंपाउंडिंग इफेक्ट, है ना? क्योंकि आई नो हाउ मच एवरीबडी पैनिक्स ऑन फ्राइडे एंड सैटरडे, एकदम नींद नहीं आती है, फिर लगता है यार अब तो देर इज वेरी लेस टाइम, एंड इफ यू देन गेट इन टू एक्सट्रीम लेवल ऑफ स्ट्रेस, डीमोटिवेशन, दैट विल हैम्पर योर परफॉर्मेंस, दैट आई डोंट वॉन्ट फ्रॉम यू. फाइन, दैट इज देयर. नाउ पेपर टू सेक्शन की बात करी जाए, तो इसमें भी सबसे द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग हियर विल बी रियलिज्म, ऑल द की अप्रोचेस एंड ऑल्सो ऑल द की कॉन्सेप्ट. सो राइट फ्रॉम रियलिज्म, ओके, लिबरलिज्म, मार्क्सिज्म, ओके, सो पोस्ट कॉलोनियल, पोस्ट मॉडर्निस्ट, एंड इनफैक्ट ऑल दी सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोचेस, इनको सबसे अच्छे से करो. ऑल द इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट लाइक बैलेंस ऑफ पावर, ओके, सिक्योरिटी, सो ऑन एंड सो फोर्थ, इनको भी अच्छे से करना है. ग्लोबलाइजेशन इज वन लो यील्डिंग, लेट्स अ वेरी हाई यील्डिंग टॉपिक एंड टेक्स वेरी लेस टाइम. सो वेन यू डू ग्लोबलाइजेशन, डू इट ऑल्सो फ्रॉम मार्क्सिस्ट लेंस, ओके, यू माइट हैव रेड अबाउट जोसेफ स्टिग्लिट्स, है ना, इमैनुअल वॉलरस्टीन, थॉमस पिकेटी के काम हो गए, और ये ग्लोबलाइजेशन 2A, दिस कैन ऑल्सो बी यूज इन पोर्शन ऑफ 2B, एंड दिस इज अ वेरी मच, ये बहुत क्वेश्चन में यूज हो जाता है, अगेन वेन यू हैव टू एनालाइज पोस्ट कोलोनियल स्टेट्स, वो हो जाएगा. सिमिलरली कंपैरेटिव पॉलिटिक्स है, या फिर लेट्स से पॉलिटिक्स ऑफ रिप्रेजेंटेशन, यहाँ पे भी कुछ इंपॉर्टेंट केस स्टडीज, एंड अगेन वॉट इज द डिफरेंट अप्रोच, पोलिटिकल इकोनॉमी, पोलिटिकल सोशियोलॉजी, बहुत रिपीटेड टॉपिक्स हैं, फटाक से याद करो, अच्छा ठीक है, वॉट इज द की प्रोपोनेंट, वॉट इज द कॉन्ट्रीब्यूशन, वॉट इज द क्रिटिसिज्म, बस फटाक से, ओके, आई एम डन, आई एम डन. ओके, नाउ आई हैव सीन स्टूडेंट्स, एकदम से कोई पूछ लीजिए वॉट इज द पोस्ट मॉडर्न स्टेट, या वॉट इज द पोस्ट मॉडर्न आइडियोलॉजी, वॉट इज पोस्ट कोलोनियल स्टेट, और लेट्स से वॉट इज द फेमिनिस्ट कंसेप्शन ऑफ स्टेट, ऑल्दो दैट इज इन पेपर वन सेक्शन है, बट समटाइम्स स्टूडेंट्स स्ट्रगल, तो उसमें भी स्टेट की डेफिनेशन, वॉट आर द प्रोमिनेंट थिंकर्स, फेमिनिस्ट थिंकर्स हैव स्पोकन अबाउट स्टेट एटसेट्रा, वो भी ध्यान रखो. एक और चीज है, कॉमन टॉपिक्स, नाउ UN एंड लेट्स से न्यूक्लियर टॉपिक्स या न्यूक्लियर टैबू एटसेट्रा, मेनी टॉपिक्स विच आर मेंशन इन पेपर 2B, समटाइम्स वो करंट के परस्पेक्टिव में पूछ लेते हैं आपसे. ओके, सो फॉर एग्जाम्पल देर इज अ टॉपिक विच इज रीजनलाइजेशन ऑफ वर्ल्ड पॉलिटिक्स एंड विच गिव्स द एग्जामिनर द फुल लीवे, वो आपको आसियान, ओके, और भी कोई ग्रुपिंग है, लेट्स से G20 और समथिंग लाइक दैट, दे माइट आस्क यू समथिंग अबाउट दैट एज वेल. ओके, सो उसका कुछ परस्पेक्टिव दे माइट ऐड हियर, सो प्लीज बी अवेयर कि वो कर लेना है अच्छे से. एंड वन वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक विच इज लेट्स से मेरे हिसाब से छोटे टॉपिक्स हैं, बट इट्स एक्सट्रीमली हाई यील्डिंग फॉर पेपर 2A, डेमोक्रेसी, जेंडर जस्टिस, ओके, एनवायरमेंटल कंसर्न्स, जो लास्ट वाला टॉपिक है, कंटेम्प्रेरी ग्लोबल कंसर्न्स, राइट, न्यूक्लियर, और वो न्यूक्लियर कैन बी आस्क्ड इन पेपर 2A एंड ऑल्सो इन पेपर 2B. ओके, सो हेयर लेट्स से न्यूक्लियर डेटरेंस थ्योरी, द स्कॉट डी सगान डिबेट एटसेट्रा, राइट, एंड अगेन पेपर 2B में क्या कर देंगे वो, इंडिया पाकिस्तान, इंडिया चाइना, या इन सम न्यूक्लियर पावर्ड स्टेट्स पे दे माइट आस्क यू. फाइन, एंड वेन यू आर गुड विद दीज थ्योरीज, अप्रोचेस एंड कॉन्सेप्ट, ये जो बेस बनाता है, दिस इज एक्चुअली गोइंग टू गिव यू मार्क्स. ठीक है, सो इसीलिए बहुत ज्यादा स्कॉलर्स के पीछे मत घबराओ, अगर कोर थ्योरीज और कोर अप्रोचेस आती हैं, हमेशा यू विल गेट गुड मार्क्स इन पॉलिटिकल साइंस. ठीक है, सो दैट इज वन. ओके, नाउ लेस्ट पार्ट इज विद रिस्पेक्ट टू पेपर 2 सेक्शन B. आई थिंक यहाँ पे स्लाइड अपडेट नहीं हुई है, यहाँ पे भी ध्यान रखो, ऑब्जेक्टिव्स ऑफ इंडियन फॉरेन पॉलिसी वेरी स्टैटिक, सब याद हो, ऑन लेट्स से ऑन योर टिप्स, वट इज इंडियाज विजन ऑफ न्यू वर्ल्ड ऑर्डर, वो याद होना चाहिए. ठीक है, सिमिलरली नाउ देर आर सम थीम्स आई एम जस्ट राइटिंग डाउन, इंडो पैसिफिक बहुत इमर्जिंग थीम है, अभी देखो GS2 में उन्होंने क्या पूछा आपसे, IMO, इंटरनेशनल मैरिटाइम ऑर्गेनाइजेशन, बट अगेन रिलेटेड टॉपिक्स कैन बी क्वाड, इंडो पैसिफिक, एंड नॉट जस्ट दैट, इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क, यू नो इट्स अ US लेड इनिशिएटिव, अब इनमें से किसी पे भी एक सवाल बन सकता है. ओके, सिमिलरली द टॉपिक्स लाइक SCO, ब्रिक्स, बिमस्टेक, G20, अब इसमें एक बहुत, दो बहुत हाई यील्डिंग टॉपिक्स हैं, वन इज NAM, बहुत बार NAM पे पूछते हैं सवाल, ऑलमोस्ट एवरी ईयर क्वेश्चन ऑन NAM, एंड वन लेट्स से SAFTA और SARC. नाउ मेनी ऑफ दीज टॉपिक्स हैव बीन कवर्ड ऑन द प्लेटोनिक चैनल इटसेल्फ, राइट फ्रॉम इंडिया अफ्रीका रिलेशंस, इंडिया को UNSC मेंबरशिप मिलनी चाहिए नहीं मिलनी चाहिए, वेरी शॉर्ट वीडियोज विद प्रॉपर स्कॉलर्स, ऑल दीज वेटेज वो हमने डाले हैं, आप फटाफट यू कैन क्विकली गो थ्रू देम एंड यू कैन रिवाइज, दैट विल गिव यू द मच नीडेड बूस्ट एंड द कॉन्फिडेंस इन दीज लास्ट डेज. ओके, एडिशनली मैं आपसे बोलूंगा कि जैसे कि इंडो पैसिफिक जैसे मैंने आपको बताया, सिमिलरली रीजनल या बायोलेट्रल ये सब एक बार रिवाइज करो अच्छे से, अभी जस्ट यू हैव जस्ट गिवन द मेन्स, यू ऑलरेडी हैव अ लॉट ऑफ फैक्ट्स. फाइन, अब इसको स्ट्रक्चर करना है अच्छे से, हैव द थिंग्स इन योर हेड, ओके,
and then you have to move forward. How is this different from your general GS2 is that yahan pe kuch keywords better use karne hai. If possible, quote books and if possible, quote accommodations and use some good lines alongside. Isiliye I'm again and again emphasizing. And don't think ki abhi tak revision sheets nahi banayi hai, to you have lost everything. 5 din bahut hote hain. Provided you are well rested, Sunday ko koi bhi time waste mat karo. Jab bhi ye video dekho, uske baad se time start karo. Theek hai? Even if you watch it on a Monday morning, I still have no issues with you. And even if you watch after that, wo din hata ke, bas haan, theek hai, ab in 3-4 din mein kya karna hai, wo karo. This is video specifically for the mains 2023 aspirants. Theek hai? Ab, aur kuch dynamic portions hai. For example, dekho, GS2 mein aapse SEO pucha, NATO puch liya, right? IMO pucha, right? वो सारे टॉपिक्स इंपॉर्टेंट हैं. नाउ बिकॉज ऑफ G20 इंक्लूजन ऑफ अफ्रीकन यूनियन इनटू G20 ग्लोबल साउथ आल्सो बिकम्स वेरी इंपॉर्टेंट. रशिया यूक्रेन और ब्लैक सी ग्रेन डील, ये सारी तरह से रशिया यूक्रेन पे काफ़ी डायमेंशंस पे सवाल बन सकते हैं, है ना. ये थोड़े से टॉपिक्स डायनेमिक भी अपने, लेट्स कीप अ टैब ऑन इट. US पे बायलेटरल या US चाइना या US चाइना रशिया, सो दे माइट हैव अ 2 or 3 एक्सेस टू जस्ट आस्क यू डिफरेंट काइंड ऑफ क्वेश्चंस. तो दिस कैन ऑल्सो बी अ प्रोबेबल टॉपिक. Other than that, election, I'd already told you, governor, etc. Movements in India and the world, right? So, for example, LGBTQIA plus ये सारे movements हैं. Environmental movements globally are happening down. So, कुछ examples रखो and then link that with theory. Okay, social movements आपने पढ़ा है. Okay, I should also add, paper 2, section A में social movements is very important topic. They might even ask you compare social movements and new social movements. ठीक है, वो भी देख लेना. Okay, but please make sure एक दिन में करो. I know, एक दिन इज स्लाइटली स्ट्रेच्ड, बट इफ यू गिव योरसेल्फ दिस टारगेट, आप काफी 75-80% कर लोगे. एंड हमने ऑलरेडी फ्राइडे प्लान कर रखा है रिवीजन के लिए, एंड सैटरडे में भी टाइम मिलने वाला है ना. दैट सेड, ठीक है. नाउ एक और चीज है, सम इफ यू आर फर्स्ट अटेम्प्टर और आपको लगे कि सर लैंग्वेज पेपर्स कैसे मैनेज करना है, सो जस्ट आई विल गिव यू माय स्मॉल टिप. हर दिन इफ पॉसिबल गिव 30 मिनट्स. सो लेट्स सी, यू हैव टू राइट योर रीजनल पेपर इन हिंदी. तो क्या करो, जितने भी टर्म्स है विच यू यूज इन इंग्लिश, डेमोक्रेसी, ह्यूमन राइट, जेंडर, विमेन, जितने भी इशूज मेन है, लेट्स से 30-40 टर्म्स, उसकी इंग्लिश पहले लिखो, बगल में उसकी हिंदी लिख लो. बिकॉज ऐसे से लेकर जितने भी कॉम्प्रिहेंशन जो है टॉपिक्स, उसमें भी इफ़ यू राइट फेयरली वेल, काफ़ी मार्क्स वहीं बन जाते हैं. एंड देन देर इज अ ग्रामर कॉम्पोनेंट, तो जस्ट गो थ्रू द प्रीवियस पेपर्स वंस. तो इसको अगर आप रोज 30 मिनट्स दोगे, मंडे, ट्यूजडे, वेनसडे, फ्राइडे, एंड फ्राइडे को थोड़ा ज़्यादा टाइम दे सकते हो. ओके, यू कैन परहैप्स गिव सम आवर्स, सो यू कैन डू दैट. If you are already pro at it, ये सारा टाइम आप बचाओगे. What even I used to do, मैं तो सैटरडे के भी दिन इंग्लिश और हिंदी के बीच के टाइम में भी पॉल साइंस और उसके आसपास मैं पढ़ता ही रहता था. एंड मेनी स्टूडेंट्स डू दैट, फाइन, सो डू दैट. ओके, नाउ वॉट इज टू बी डन विद स्कॉलर्स. स्कॉलर्स के लिए माई ऑर्डर ऑफ प्रायोरिटी इज ऑलवेज कोट द अकेडमिक स्कॉलर्स फर्स्ट. ओके, सो लेट्स से इट्स पेपर 2A, सो इट्स ऑलवेज बेटर टू कोट हैंस मॉर्गेन्थ्यू, केनेथ वॉल्ट्स, ठीक है, जॉन मीरशाइमर, एटसेट्रा एटसेट्रा. फॉलोड तो सबसे, हमारी जो एकेडमिक जिन्होंने थ्योरी दी है वो सबसे ऊपर है हमारे लिए, ठीक. उसके बाद अगेन यू कैन यूज दैट इन लेट्स से इंडिया, US, यू कैन यूज अ प्रॉपर थ्योरी. देन आई विल कोट लेट्स से एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर, आई कैन ऑल्सो कोट लेट्स से फॉर एग्जाम्पल MEA और सम डिग्निटरी. फॉर एग्जाम्पल इन अवर रशिया वीडियो वी हैड कोटेड सर्जेव लैवरोव, ओके, हु इज ऑल्सो लेट्स से वेरी वोकल अबाउट क्वाड. उन्होंने क्वाड के अगेंस्ट, ही इज फ्रॉम रशिया, सो इट स्पोकन अगेंस्ट क्वाड, फाइन. तो आप उनको कोट कर सकते हैं बिकॉज इज अ डिग्नेटरी, इज ऑक्यूपाइंग अ पोस्ट. एंड देन परहैप्स इफ यू वॉन्ट, देन यू कैन कोट द फेमस लेट्स से जो पेपर या कॉलमनिस्ट्स लाइक लेट्स से सी राजा मोहन और हर्ष वी पंत, सो ऑन एंड सो फोर्थ. इसमें भी रटो मत, आर्ग्यूमेंट्स पे फोकस करो, फोकस ऑन वॉट दे आर सेइंग एज अपोज टू नाम याद करने से. नाम ऐसे 100 स्कॉलर्स मैं आपको बता सकता हूँ, वो दिमाग में नहीं बैठेगा, पर हाँ, इशू को एनालाइज करने के लिए व्हाट इज द लेंस दे आर यूजिंग, दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट, फाइन. सो डू दैट. ओके, कुछ इंपॉर्टेंट एम्बेसडर्स की भी लाइंस है इन ऑलमोस्ट एवरी बायलेटरल और ऑल दीज रिलेशंस. वी हैव आल्सो डन दैट ऑन मेनी ऑफ आवर वीडियोस, उसको भी देख सकते हो इफ यू हैव ऑलरेडी योर नोट्स. एक्सेलेंट, डू दैट, फाइन. नाउ इफ यू हैव नॉट रिटन एनी टेस्ट्स, मेक श्योर कुछ थोड़े से आंसर्स लिख के जाओ, सम आंसर्स इन ईच सेक्शन, सो दैट वन यू एक्चुअली गो इन द एग्जाम, एकदम से एक इनर्शिया मेंटल ब्लॉक नहीं रहेगा. ओके, अगेन वेन एवर दिस मीन्स, आई ऑलवेज एडवाइज यू टू डू थिंग्स इन बैचेस. ठीक, पढ़ा 3-4 घंटे, पढ़ा थोड़ा सा, लिखा कुछ, क्रैम किया. क्रैम मतलब क्रैम में आएंगी आपकी रिविजन शीट्स, ध्यान रखिएगा. ओके, भूल जाओ एवरीथिंग, गिल्ट, टाइम वेस्ट,
एवरीबडी स्ट्रगल्स टू कंप्लीट द ऑप्शनल पेपर, यू हैव सो मच टू कवर, तो अब ये थॉट 5 दिन के लिए भूल जाओ, उसके बाद वी कैन टैकल दैट फाइन, बिकॉज नाउ यू हैव टू पुट योर बेस्ट फुट फॉरवर्ड. जो भी इशूज हुए हैं जीएस में और एसए में, एवरी थिंग कैन नाउ स्टिल बी मेंडेड इफ यू लेट्स से गिव एवरी थिंग टू योर ऑप्शनल. ऑप्शनल में बहुत वेरिएशन आता है मार्क्स में, कुछ लोग 500 में 200 250 आते हैं, कहीं कहीं पे जाके 300 के ऊपर जाता है, एंड परहैप्स दिस मेक्स अ ह्यूज डिफरेंस. सो अगेन स्टिल डोंट काउंट योर सेल्फ आउट, इवन इफ इन GS 1, 2 और लेट्स से 3 or 4 में कोई क्वेश्चन छूट गए, यू कुड नॉट राइट देम एज वेल, आई डोंट हैव अ प्रॉब्लम विद दैट, ठीक है, बट आई वॉन्ट यू टू राइट एट द बेस्ट ऑफ योर लेवल्स, फाइन. विद दैट सेट यू कैन स्टिल वॉच, आई हैड अपलोडेड द वीडियो ऑफ हाउ आई स्कोर 162 मार्क्स इन पेपर 1 एंड इन जनरल हाउ आई स्कोर ओवरऑल वेरी गुड मार्क्स, ये आप देख सकते हैं. एंड फॉर दीज नेक्स्ट डेज टिल योर एग्जाम इज डन, इफ यू हैव अ प्रॉब्लम इफ यू आर राइटिंग मेंस ऑफ 2023, if you want any kind of assistance from my side, you can definitely let me know, okay? So with that said, I will just put an end to this video. If there's anything at the last moment, some tips if I want to tell you, main aapko bataunga, but I think this should be a good indicative framework of how to plan things and how to go ahead in these 5 days. Make sure inko acche se karo, revision sheets ko bar bar kuch intervals mein cram karte raho, cheeze likhte raho, you are very attentive. And lastly, of course, go and revise in a very high yielding environment, okay, which means you can perhaps use a library if time and resources permit you, but again bahut high yielding zone mein raho, akele akele kahin baithe rahoge, if it's a low yielding zone your productivity will not be as high, okay. With that said, I'll take your leave. If there's anything you want to know, mention that in the comments or text me on Telegram. Wishing you all the very best, hope we see a lot of toppers in political science again, okay, for the love of our subject. Thank you so much, I'll see you very soon.